हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। मेरा नाम है ब्रीज और मैं और मेरी वाइफ आज चले गए हैं देखने के लिए रोबोटिक बर्ड शो जो जेपी नगर 8 फेज़ में लगा हुआ है। मेरे घर से अप्रॉक्सीमेटली ये 1 किलोमीटर की रेंज में आता है और हम लोग बहुत दिन से प्लान कर रहे थे कि जाएंगे देखने के लिए, बट वेदर फोरकास्ट इतना अच्छा नहीं था। मतलब हर दिन इवनिंग के टाइम में बारिश हो जाता था, सो उसके वही रीज़न था कि हम लोग जा नहीं पाए। बहुत दिन से प्लान कर रहे थे, सो फाइनली संडे के दिन हम लोग को इवनिंग में रेन भी ज़्यादा नहीं था और वेदर भी नॉर्मल था, सो उस टाइम में हम लोगों ने प्लान किया और देखने चले गए ये ब्यूटीफुल था रोबोटिक बर्ड शो। सो आप लोग को भी दिखाता हूँ वीडियो में कैसा है ये रोबोटिक बर्ड शो। और इसका टिकट का प्राइस भी बहुत रीज़नेबल है क्योंकि हम लोगों ने पे किया 80 रुपीज़ पर हेड और चिल्ड्रन बिलो 3 इयर्स का कोई टिकट चार्ज है नहीं। सो हम लोग जाके देखा, 2 एलिफेंट बना हुआ था स्टार्टिंग में जो एंट्रेंस गेट में, वहाँ पे थोड़ा सा हम लोगों ने फ़ोटोशूट किया और उसके बाद अभी चलते हैं अंदर और आप लोग को दिखाते हैं कंप्लीट रोबोटिक बर्ड शो। सो आप लोग बने रहिए वीडियो के एंड तक बिकॉज दिस वीडियो इज़ गोना बी फन एंड इंटरेस्टिंग। सो विदाउट एनी फर्दर डू लेट्स गेट स्टार्टेड। सो एंटर करते ही हम लोग को दिखा दोनों साइड में ब्यूटीफुल रोबोटिक बर्ड्स और वहाँ पे साउंड इफेक्ट भी दिया हुआ था। सो बहुत ही अच्छा लग रहा था देखने में। सो आप लोग को कंप्लीट एक ओवरव्यू देता हूँ यहाँ का और उसके बाद चल के देखेंगे रियल बर्ड्स। और यहाँ पे फ़ोटोशूट करने के लिए बहुत ही अच्छा है। बहुत लोगों ने फ़ोटोशूट किया पर हम लोगों ने ज़्यादा टाइम वहाँ पे फ़ोटोशूट में स्पेंड नहीं किया और हम लोग चले गए देखने के लिए रियल बर्ड्स। पैसेज बना हुआ था जहाँ पे रियल बर्ड्स और डिफरेंट वेराइटीज़ ऑफ मतलब कबूतर जो होता है, मतलब पीजन और उसके बाद इग्वाना, ये सब रखा हुआ था और ये सब रियल था। सो आप लोग देखिए इसको, यहाँ पे रियल बर्ड्स बहुत सारे हैं और यहाँ पे बहुत सारे चिकन्स भी है जो भी मतलब डिफरेंट वैरायटीज ऑफ चिकन, बर्ड्स और इंसेक्ट सब कुछ मिलेगा। मतलब रैबिट से लेके माउस सब रखा हुआ था। सो आपको कंप्लीट एक ओवरव्यू देने का ट्राई करता हूँ, आप लोग देखिए और एंजॉय कीजिए इस पार्ट ऑफ द वीडियो में जहाँ पे डिफरेंट टाइप ऑफ पीजन आपको दिखने को मिलेगा और डिफरेंट स्पीसीज ऑफ बर्ड्स देखने को मिलेगा। ये सब रियल बर्ड्स है और केजेस में रखा हुआ था और बर्ड्स सब बहुत ही सुंदर है और बहुत ही ब्यूटीफुल लग रहा था। एंड आप लोग अगर पास में रहते हैं देन डेफिनेटली आप लोग आ सकते हैं और इवनिंग के टाइम में आप लोग एंजॉय कर सकते हैं क्योंकि आप लोग को बहुत ही डिफरेंट वैराइटीज़ ऑफ बर्ड्स देखने को मिलेगा जो आपको नॉर्मली देखने को नहीं मिलता है। एंड बच्चों के लिए तो बहुत ही अच्छा है क्योंकि बहुत ही डिफरेंट वैराइटीज़ ऑफ बर्ड्स इन वन ग्रुप देखने को मिल जाता है और बहुत ही अच्छा भी लगता है क्योंकि इवनिंग के टाइम में मतलब अच्छा से टाइम स्पेंड हो गया हम लोग का। और हम लोगों ने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि रियल बर्ड्स होगा इसके अंदर, बट रियल बर्ड्स भी थे एंड इट वाज नाइस। सो आप लोगों को कंप्लीट वीडियो दिखाता हूँ, आप लोग कंप्लीट वीडियो देखिए और एंजॉय कीजिए। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा देन डू हिट द लाइक बटन, डू सब्सक्राइब टू माय चैनल। और इस वीडियो में ज़्यादा बात नहीं करता हूँ मैं और आप लोगों को कंप्लीट बर्ड और रोबोटिक बर्ड शो का जो ओवरव्यू है वो दिखाने का ट्राई करता हूँ। और यहाँ पे बहुत सारा एक्टिविटीज़ भी है जिसको मैं आपको इस वीडियो में दिखाऊंगा और शॉपिंग के लिए बहुत सारा ऑप्शंस है और प्राइस बहुत ही रीज़नेबल है शॉपिंग के लिए। जो हाउस होल्ड का एक एक्सेसरीज होता है और इक्विपमेंट्स होता है जो चाहिए रहता है घर में, सब वही सब मिल जाता है और अच्छा लगा। हम लोग भी मतलब बहुत सारा शॉपिंग किया यहाँ पे और ज़्यादा कॉस्ट भी नहीं है क्योंकि यहाँ पे शॉपिंग का जो ऑर्डिनरी हाउस होल्ड सामान होता है उसका प्राइस 10 रुपीज़ से स्टार्ट होता है। सो आप लोग देखिए इस वीडियो को एंड तक एंड कमेंट करके बताइए कैसा लगा ये वीडियो। और अगर आप पास में हैं देन डेफिनेटली आप लोग आ सकते हैं एंड एंजॉय कर सकते हैं। अगर आप दूर से देख रहे हैं, कहीं और पार्ट ऑफ बैंगलोर से देख रहे हैं, डेफिनेटली वॉच दिस वीडियो टिल दी एंड और आपको डिफरेंट स्पीसीज ऑफ बर्ड्स और एनिमल्स जो भी है यहाँ पे आपको सब दिखाने का ट्राई कर रहा हूँ मैं आपको इसमें वीडियो में। एंड आई होप कि आप लोग को ये वीडियो अच्छा लगे।
So with this, I will say thank you once again and watch this video till the end and see you again in the next one. Till then, take care. Bye bye.